फैक्ट नंबर 1, उबले चावल खाने से बकरी मर सकती है। फैक्ट नंबर 2, चमगादड़ कभी चल नहीं सकती, ये सिर्फ चिपक सकती है और उड़ सकती है क्योंकि इसके पैर नहीं हैं। फैक्ट नंबर 3, शेर ज्यादातर घास वाले क्षेत्र में रहता है। फैक्ट नंबर 4, मगरमच्छ पानी में ज्यादा नीचे जाने के लिए पत्थर निगल जाता है जिससे उसका वजन बढ़ जाता है और वो ज्यादा गहराई तक जा सकता है। फैक्ट नंबर 5, एक बड़ा हाथी या हथनी अपनी सूंड में 5 से 6 लीटर पानी भर सकता है। फैक्ट नंबर 6, उल्लू अपनी आंख अगल बगल नहीं घुमा सकता। फैक्ट नंबर 7, अगर आप शुतुरमुर्ग के अंडे को उबालने की कोशिश कर रहे हैं तो आप अपने 4 घंटे खराब कर रहे हैं। फैक्ट नंबर 8, बहुत से कछुए अपने नितंब से सांस लेते हैं। फैक्ट नंबर 9, लोमड़ी 10 तरह की अलग अलग आवाजों में भौंक सकती है। फैक्ट नंबर 10, बिल्लियां गाने सुनकर महसूस कर सकती हैं।